3 हफ्ते से मैं और आरिफ खांसी से खूब परेशान थे एंड आई वाज सो डेस्परेटली लुकिंग आउट फॉर अ होम रेमेडी दैट एक्चुअली वर्क्स। एंड टू माय सरप्राइज ये तो एकदम मैजिकल रेसिपी निकली। इसका 1 चम्मच हमने सुबह में लिया और 1 चम्मच सोने से पहले। 2 दिन में खांसी जैसे छू मंतर हो गई। तो करना क्या है, पहले रॉ जिंजर और रॉ टर्मरिक को ग्रेट कर लेंगे, फिर उसके साथ काला नमक, ब्लैक पेपरकॉर्न्स और इलायची के दानों को अच्छे से पीस लेंगे और फिर उसे ऐड करेंगे गुड़ और पानी के सिरप के साथ। फिर उसमें 1 चम्मच अजवाइन डालकर उसे अच्छे से पका लेंगे। इसकी डिटेल इंग्रेडिएंट्स और रेसिपी मैंने नीचे कैप्शन में दी है, तो आपके फैमिली और फ्रेंड्स में किसी को भी इसकी जरूरत है तो ये जनहित में जारी कर दीजिए। रब राखा।